सो ये व्हाट्स अप गाइस, माय नेम इज आदि। सो गाइस, इस वीडियो के अंदर हम लोग करने जा रहे हैं 20,000 का फुल पीसी सेटअप, मतलब मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस, सीपीयू। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग करने जा रहे हैं सीपीयू का बिल्ड। तो सीपीयू का हम लोग को कौन सा लेना है? सीपीयू का हमारा बजट होगा 15,000। 15,000 के अंदर हमें विद ग्राफिक कार्ड वाला सीपीयू चाहिए। तो आप लोग सिंपली शॉप पे जाएंगे, आप लोग को 8 GB रैम, 500 GB हार्ड ड्राइव और i3 सेकंड जनरेशन का एक सीपीयू ले लेना है। ठीक है, सीपीयू लेने के बाद वो आ जाएगा आपका 8 to 10,000। ठीक है, इससे कम का भी मिल सकता है, लेकिन 8-10,000 तो इसके अंदर चले ही जाएंगे। ठीक है, फिर आप लोगों को 5,000 रुपीज़ का ग्राफिक कार्ड लेना है। 5,000 रुपीज़ में कौन सा अच्छा वाला ग्राफिक कार्ड आएगा? इसके अंदर दो ग्राफिक कार्ड आएंगे, एक है कॉर्डर 2000 1 GB और एक है GTX 450 1 GB। इन दोनों में से आप कोई सा भी ले सकते हैं। ठीक है, इन दोनों में से आप कोई सा भी ग्राफिक कार्ड ले सकते हैं। और सीपीयू जो है, सीपीयू का जो वो केस होगा वो टावर में लेना है आपको, वो डेस्कटॉप नहीं लेना। टावर में लेंगे तो उसमें से आपको कोई सा भी ग्राफिक, अगर आप लोगों को कार्ड लगाना हो फ्यूचर में अच्छा वाला, तो आप लोग लगवा सकते हैं। और ये हो जाएगा हमारा सीपीयू। ठीक है, सीपीयू के बाद आएगा हमारा मॉनिटर। तो मॉनिटर आप लोगों को लेना है 3500 रुपीज़ का एक मॉनिटर। अब वो कोई सी भी इंचेस का आ जाएगा, आपके ऊपर होगा। जैसे 4000 वाला होगा तो आप लोग डिस्काउंट करवा के 3500 में करवा ही सकते हैं। तो ये करवाने के बाद फिर आ जाएगा हमारा कीबोर्ड जो है 1000 रुपीज़ कीबोर्ड के लिए। तो आप लोग गेमिंग कीबोर्ड यूज में भी ले सकते हैं 1000 रुपीज़ में। यहाँ पर चाइना वाला जो होता है ना, चाइनीज कीबोर्ड, गेमिंग कीबोर्ड, वो भी ले सकते हैं। और ये जो हो गया, ठीक है, उसके बाद आप लोग माउस आप लोग कोई सा भी ले सकते हैं 500 रुपीज़ में। यहाँ पे आप लोग चाइनीज भी ले सकते हैं, यहाँ पे गेमिंग माउस भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से हो गया हमारा पूरा सेटअप कंप्लीट। तो इसकी पूरी टोटल कॉस्ट आएगी 20,000। अगर आप लोगों को ओनली सीपीयू चाहिए तो सीपीयू के 15,000। तो ये जो मैंने स्पेक्स बताई हैं सीपीयू के, ये गेमिंग पीसी की स्पेक्स हैं, तो आप लोग ले सकते हैं। काफ़ी अच्छा, इसके ना GTA 5 वगैरह भी चल जाता है। GTA 5 लो सेटिंग्स में चल जाता है, PUBG मीडियम सेटिंग्स पे, फ्री फायर अल्ट्रा सेटिंग्स पे। उसके सेटिंग्स में अल्ट्रा नहीं कर देते, वो फ्री फायर भी चल जाता है अल्ट्रा सेटिंग्स पे। और माइनक्राफ्ट, फोर्टनाइट, बाकी जो जितने भी गेम्स होते हैं वो सारे चल जाते हैं इसके अंदर। ठीक है, लो ग्राफिक्स पे GTA 5 जैसे गेम चल जाते हैं, GTA 5, वैलोरेंट, फोर्टनाइट और बाकी। ठीक है, और ये वाला पीसी बिल्ड मैं भी करवाऊंगा, पर मैं आप लोगों को भी ऐसे गेम्स ऐसे गेम्स गेम प्ले अपलोड कर करके बताऊंगा कैसे चलता है इसके अंदर। ठीक है, GTA 5 बिल्कुल स्मूथ चलती है। तो इस वीडियो को इतना ही, अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, गेम प्ले देखते हुए जाना, मुझे पता है आधे से ज़्यादा लोगों ने बैक कर चुके हैं।
bop.